प्रवेश करेगा, बाहर भीतर आया जाया करेगा और चारा पाएगा। द्वारमय हो, यदि कोई इस द्वार से भीतर प्रवेश करेगा, बाहर भीतर आया जाया करेगा और चारा पाएगा। इसी पवित्र जीवित वचन से मैं होस्टर एवंजेलिकल लूथरन कलीसिया का बुलाया और नियुक्त दास होकर के इस नए घर को इस पिता काटते हुए इसके लिए परमेश्वर पिता पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से पानी के छिड़काव का प्रतीक है। हमारे स्वर्ग के पानी के छिड़काव के द्वारा इस घर का शुद्धिकरण